जर्मन शेफर्ड। दोस्तों ये कुत्ते खतरनाक होने के साथ साथ बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट भी होते हैं। और दोस्तों आपको सुन के हैरानी होगी कि वर्ल्ड वार 2 के दौरान इन कुत्तों ने 50 से ज्यादा जख्मी सोल्जर्स की जान बचा ली थी। इसीलिए इनको दुनिया का सेकंड इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड भी कहा जाता है। अगर इनके वजन की बात करें तो वो 30 से 40 केजी तक होता है और हाइट तकरीबन 24 से 26 इंच तक होती है। ज्यादातर लोग इनको गार्ड डॉग, अटैकिंग डॉग, फर्स्ट एड डॉग की तरह ही ट्रेन करते हैं। इन कुत्तों की बाइट फोर्स 238 PSI की होती है और इनकी एवरेज लाइफ 9 से 13 साल होती है। वैसे दोस्तों आपका इनके बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।